फ्रेंड्स, क्या आप या आपके घर में कोई बच्चा फोर्थ या फिफ्थ स्टैंडर्ड में स्टडी कर रहा है और आप उसका एडमिशन सिक्स्थ में बेस्ट से बेस्ट स्कूल में करवाना चाहते हैं, तो देर किस बात की गाइस, अभी तैयारी करें नवोदय विद्यालय एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी विद एंटी क्लासेस के साथ। इस एंटी क्लासेस आपको प्रोवाइड करेंगी डेली के लाइव क्लासेस, वीकली टेस्ट, 24 घंटे 7 दिन आपके हर एक डाउट का सोल्यूशन, ग्रुप स्टडी और डेली का होमवर्क एंड करियर गाइडेंस बाय अवर एक्सपीरियंस नवोदयंस। सो गाइस, फॉर मोर डिटेल्स कॉल और व्हाट्सएप ऑन दिस नंबर। थैंक यू। Everyone. Good evening. Welcome to everyone and our chief guest here in our NT classes. Thanks, NT classes team. You are here with us to invite all the mothers, and very happy Mother's Day to everyone. You are invited here to just discuss about the children, the parenting. This is the parenting session for everyone, and here we'll discuss about the parenting system, how we just take care of the children with each other, with parents, with mothers especially, because our mothers are the very touching person to the children, and she understand each and everything, each and every situation, each and every moment of the child or children. And we just take special care for the children, not to be arrogant to them, not to be very harsh to them, just try to understand about the children. So a very heartily welcome here for Neetu, Mrs. Neetu Kumari. She's from Navodaya, and you're very heartily welcome here. Thank you to be here with us, ma'am. And thank you, the team. You are together for welcome our chief guest, Mrs. Neetu Kumari, ma'am. Ma'am, can you please so much be with us here? Sure. Yeah, thank you. So, first of all, I want to say that we are all from Navodaya, and mostly the students and all the parents are from Navodaya. All the teachers are from Navodaya. We are just trying to cooperate to the family members of Navodaya. This is the concern about the anti-classes family and anti-classes team. Hum yahan par ek dusre ke liye help ke liye yahan par present hue hain, taki ek dusre ki support kar sake, khaskar bachcho ke liye, kyunki bacche hi hain jo aage hamare liye hamara family ko aage badha kar leke jayenge. Hamare jo grace hai, hamara jo मोटिव है, हमारा जो फीलिंग्स है नवोदय के साथ, उसको बच्चे ही आगे बढ़ाकर लेके जाएंगे और वो दिखाएंगे कि नवोदय फैमिली मेंबर्स के जो पेरेंटिंग सिस्टम है वो कितनी स्ट्रॉन्ग और कितनी वाइब्रेटिंग है. वो गुड इवनिंग, वेरी गुड इवनिंग टू एवरीवन. एंड मदर्स, प्लीज बी हियर विद द चिल्ड्रन. इट वुड बी थैंकफुल फॉर यू कि आप अगर हमारे साथ यहाँ पर जुड़ेंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा. मदर्स प्लीज, आप बच्चों के साथ बैठें ताकि आप बच्चों की फीलिंग्स को हम आप एक दूसरे से शेयर कर सकें, और जो चीज हम में शायद नहीं समझ पाई है वो चीज भी हम समझे, ताकि बच्चों के लिए हम प्रॉपर कंसर्न रख सके, एक दूसरे का केयर कर सके और सपोर्ट भी कर सके, यहाँ पर हम एक दूसरे के लिए खड़े भी हो सके. ओके, तो सबसे पहले मैं अपनी चीफ गेस्ट नीतू कुमारी मैम को कहूंगी कि वो कुछ वर्ड्स बोले हमारी मदर्स के लिए, हमारी टीम के लिए, एंटी क्लासेस के लिए. प्लीज मैम. थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी एंड एंटी क्लासेस. थैंक यू सो मच गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी दैट आई कुड शेयर समथिंग विद पेरेंट्स प्रेजेंट हियर एंड किड्स, so that I can share little bit knowledge here and I can also learn from them. It's not a like a speech session, it's an interactive session, I guess. So we can learn from each other, right, Nupur? Yes, ma'am. Yeah, sure. So my name is Neetu Kumari, as you told and mentioned here, and I am from JNV, Vaishali, Bihar.
and 12th pass 2000. I am a writer and by qualification a teacher, and I'm doing little things for the society to enhancement the students. So not much thing, but little thing I am trying to do always, which I earn from Navodaya, I want to share. So that's for me. And yes, happy Mother's Day to all the women and men, both of them. Because mother is a single entity for the, all of us. Not it's a womanhood also only. All the men and women have the Mother's Day, right? So we are celebrating jointly. There are no participation, no gender biasness that the day is only for mothers. It's day for all of us. So wish you all happy Mother's Day. Thank you, ma'am. You are very true that both are very important, play very important role in parenting. Because each and every parent, either mother or father, both play best role for the children, either guidance or supporting or providing them all the requirements or needful. So we just give regard to both of them, because both are very important and very close by heart for the children. Both are important, not a single person or a single parent. So it's very true. Thanks for giving us this thing. We know, but you just tell, it's very helpful for us to just convey for the father also here. Just they are also with us always, for the children, for us also, and for our children also, father are important. Actually, so, Mother's Day, most of the males are celebrating this day because they respect their mother, right? Yes. Yeah. Father also learn how to take care of women, ladies or female, and that is very important for us. So we should also take care of them also and give respect and regard to them also. That's very true. And we are here together, so just we can discuss about hum yahan par ek dusre se baat kar sake aur ek dusre ki feelings apni apni feelings rakh sake, apni apni sentiments bachcho ko lekar, taki hum ek dusre ke soch ko samajh sake ki ha hum kya sochte hain apne bachcho ke liye aur hame aur kya better karna chahiye ya kar sakte hain, ताकि सब सारी जैसे कहते हैं ना कि ये छोटे छोटे कण मिलकर एक मतलब कासल बनाते हैं, एक बिल्डिंग बना सकते हैं, एक महल बना सकते हैं. तो हमारी छोटे छोटे सोच मिलकर हम सभी पेरेंट्स मिलकर जो बच्चों के लिए बहुत बड़ी चीजें बना पाएंगे वो बहुत बड़ी चीज होगी. सो हम वही करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ एंटी क्लासेस की तरफ से, और आप सबकी सपोर्ट की जरूरत है. सब ऑल द पेरेंट्स आर हियर, वेलकम फॉर द सेशन. एंड प्लीज सब अपनी अपनी राय जरूर रखें ताकि हम कुछ भी अच्छी चीज, क्योंकि नॉट एवरी पर्सन आर वेरी सफिशिएंट. हम हर एक आदमी सिर्फ सफिशिएंट नहीं है हर एक सोच के लिए, और उस हम सोशल एनिमल है, सोशल पर्सन है, और हमें एक दूसरे से मिलकर और एक दूसरे के साथ चलकर बहुत चीजें कर पाते हैं. तो इसलिए हम चाहेंगे कि सारे पेरेंट्स अपने अपनी राय रखें, अपने अपने बच्चों के बिहेवियर के बारे में यहाँ पर शेयर करें. अगर कुछ एक दूसरे को लेकर लगता है तो जरूर सजेस्ट करें. कोई भी पेरेंट्स किसी के लिए जरूर बीच में हैंड रेस करके कह सकते हैं कि हाँ हमें ये करना चाहिए, हमें इस तरह से सपोर्ट करना चाहिए और हमें इस तरह से केयर करनी चाहिए. तो हम सबसे पहले नीतू मैम, आप क्या कहना चाहोगी एक बच्चे को लेकर हमें केयर करने के लिए, एक मदर एक पेरेंट को क्या करना चाहिए, प्लीज आप थोड़ा सा अपनी व्यू रखें. यस नूपुर, दिस इज वेरी गुड क्वेश्चंस दैट कि पेरेंट्स को क्या करना चाहिए. स्कूल और टीचर्स तो बहुत कुछ है, बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़े हैं. So we could do that English and Hindi, both the languages, it will be good for the session. You think so?
मैं यही कहना चाहूंगी नुपुर कि जो पेरेंट्स होते हैं उनका रोल बहुत है, राइट, बट ये भी है कि मदर्स का रोल कहीं ना कहीं जाके बहुत स्पेशल हो ही जाता है, अगर आप माने ना माने, क्योंकि हम जो एक नेचर चला रहा है कि जो बच्चे होते हैं बहुत अटैच होते हैं मदर से, और पेरेंट्स का जो हमारा सोसाइटल स्ट्रक्चर है उसमें भी होता है कि फादर थोड़ा कम टाइम दे पाते हैं, एक्सेप्शनल्स आर देयर, बट ये होता है कि हमारे यहाँ जो मेल मेंबर्स होते हैं उनपे जिम्मेदारियां तो बहुत होती है, पर टाइम हम विमेन्स को ही देने पड़ते हैं। तो मैं सबसे पहले कहूंगी कि बच्चे आपके घर से सीखते हैं, आप स्कूल तो उनको 3 साल बाद भेज रहे हैं, पर पहले 3 साल आप रख रहे हैं घर पे, तो बच्चों को आप ये कहेंगे कि ऐसे पढ़ना है ऐसे पढ़ना है, ये नहीं होगा, आप जो करेंगे बच्चे आपसे वही सीखेंगे, आप क्या कर रहे हैं, राइट। अगर आप मतलब बहुत सारे आज इश्यूज हैं कि मोबाइल, या अगर आप मोबाइल देख रहे हैं तो बच्चे भी मोबाइल देखेंगे, अगर आप बुक पढ़ रहे हैं तो बच्चे भी बुक पढ़ेंगे, राइट। अगर आपने बचपन से बच्चे ने देखा है कि हाथ में मम्मा मोबाइल और ऑल द टाइम मोबाइल, तो बच्चे तो इमिटेट करते हैं आपको, बच्चों को पता है कि अच्छा मोबाइल इंटरेस्टिंग है, तो फिर बाद में ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। तो स्टार्टिंग से ही आप उनको, जब वो 6 मंथ्स के होते हैं, मैं तो कहूंगी तभी से उनको हाथ में बुक्स दे, पिक्स वाली जो बुक्स आती हैं छोटी छोटी उसको दे, फिर जैसे जैसे उनकी एज डिमांड करती है आप उस हिसाब से उनको आउटिंग ले जाएं, पिकनिक, रिलेटिव्स, क्योंकि आजकल हम क्या करें ना, बहुत न्यूक्लियर फैमिली में जी रहे हैं, तो बच्चे कहाँ जाएंगे, उनका एक ही लाइन होगा। आजकल मोस्टली बच्चों का एक डायलॉग है मैंने बहुत सुना है, मैं बोर हो रहा हूँ, मैं बोर हो रही हूँ, सुना होगा आपने भी। तो ये बोर क्यों होते हैं, क्योंकि हम उनको ये ऐसे घर में बंद करके रखेंगे तो बच्चे बोर होंगे ही, तो जो भी बच्चे कर रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबिलिटी जो स्टार्टिंग होती है वो मदर, पेरेंट्स एंड देन फैमिली। स्कूल का रोल तो बहुत बाद में आता है, टीचर्स का रोल तो बहुत बाद में आता है, तो हमें ये करना है कि हमें अपने घर का जो इन्वायरमेंट होता है, जो कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं घर में, उससे बच्चों को दूर रखना है। हमें एक स्टडी पीरियड का टाइम फिक्स करना है, ये नहीं कि आप फादर ऑफिस से आ रहे हैं और टीवी देख रहे हैं, न्यूज चला के बैठ रहे हैं, मम्मा किचन में है और बच्चे को हम कह रहे हैं कि पढ़ने बैठो पढ़ने बैठो। आई थिंक दिस इज नॉट गुड। अगर आपने बच्चे की स्टडी टाइम फिक्स की है तो आप लोगों को भी उस टाइम फिक्स होना पड़ेगा, जो मेरा ओपिनियन True. है। ओवर टू यू नुपुर। Yes, thank you, ma'am. You're very true कि आपका कहना बहुत सही है कि हम जो करेंगे वही बच्चे सीखेंगे, हम जो बिहेवियर रखेंगे घर पे और बच्चे से दूसरी चीजें एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, वो हमें ही देखकर सीखते हैं, हमारे बिहेवियर को कॉपी करते हैं, हमारे बिहेवियर को, क्योंकि हम उनके लिए आइडल होते हैं, वी आर द आइडल फॉर द चिल्ड्रेन. तो हमें ही ध्यान रखना होगा कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए. और बच्चों को सजेशंस तो बाद की बात है, बट पहले अपने बिहेवियर और अपने घर के सिचुएशंस को हैंडल करने की कोशिश करनी चाहिए कि हमें मैं क्या छोटी करना सी चाहिए क्या बात, नहीं. नो, पर मैं एक यहाँ छोटी सी बात शेयर करना चाहती हूँ। जब मेरा बेटा छोटा था तो मैंने 4-5 ईयर्स तक तो उसको स्क्रीन नहीं दिया, हम इंडिविजुअली टाइम देते थे, मेरे ब्रदर्स, मैं, मेरे हस्बैंड, जो भी फैमिली मेंबर्स, हम टाइम देते थे उसको। फिर जैसे जैसे ना थोड़े बिजी हो जाते हैं, तो मैं जब पढ़ती थी कुछ भी तो मुझे कभी बेटे को मैं ये नहीं बोलती थी तुम पढ़ने बैठो, मैं बुक्स लेके बैठ जाती थी और बगल में एक छोटी सी प्लास्टिक की उसकी भी स्टडी टेबल होती थी, और उसका स्टेटमेंट होता है था कि मैं भी पढ़ने बैठ जाता हूँ वरना मम्मा मेरे से तेज हो जाएगी। अच्छा, दैट्स वेरी नाइस. दिस इज इंटरेस्टिंग वन इन माई लाइफ। बिल्कुल, आप बिल्कुल सही कह रहे हो, क्योंकि बच्चे अपने पेरेंट्स से बेस्ट बनना चाहते हैं. ये ट्रू है कि आप जो चीज करोगे ना वो उससे सुपीरियर बन के दिखाना चाहते हैं कि मम्मा ये तो मैं ऐसे, पापा ये तो मैं ऐसे, तो मैं इससे बेस्ट बनना चाहूंगा और मैं वो बिहेवियर और अच्छे से कॉपी करना चाहूंगा. मतलब इतना तक कि अगर हम ड्रेसिंग सेंस हर चीज वो कॉपी करते हैं, हम क्या कर रहे हैं, हम कैसे पहन रहे हैं, कैसे बैठ रहे हैं, कैसे खा रहे हैं, कैसे
कन्वे कर रहे हैं, कैसे रिगार्ड दे रहे हैं सबको, ये हर चीज बच्चे फॉलो कर रहे हैं. और इसलिए हमें पहले अपने बिहेवियर को रीड करना चाहिए पेरेंट्स को, और फिर तब ऑब्जर्व करना चाहिए कि बच्चे कुछ अलग अगर बाय चांस वो कहाँ से सीख कुछ सीख रहे हैं, तो वो भी हमें ऑब्जर्वेशन में रखनी चाहिए कि वो कहाँ से सीख रहे हैं. क्योंकि अगर हमें पता है कि हम अपने पेरेंट्स एज अ पेरेंट्स अच्छे हैं, सही माहौल दे रहे हैं, और अगर वो बच्चा कुछ और भी सीख रहा है, तो उसको ये माहौल मिल कहाँ से रहा है? बिल्कुल, उसके फ्रेंड सर्कल से, उसके प्लेग्राउंड सर्कल से, उसके स्कूल से. तो हर चीज हमें ऑब्जर्वेशन में रखनी चाहिए, और ऑब्जर्वेशन बहुत इम्पोर्टेंट है. हमें इंटरप्ट करने की बजाय सिर्फ ऑब्जर्वेशन तो परमानेंट रखनी चाहिए. हम पहले ऑब्जर्व करें और सिचुएशन को रीड करें कि ये सिचुएशन आज के बच्चे के साथ आई क्यों, अगर वो इस तरह से बिहेव कर रहे तो क्यों, कोई तो नहीं, उसके साथ कोई तो नहीं है, ऐसा कोई पर्सन तो नहीं है जो उससे कर रहे स्कूल में जाते हैं, तो इम्पोर्टेंट है हाँ इंटेलिजेंट तो है लेकिन थोड़ा, और लेकिन यहाँ जो चीजों के लिए टीचर्स और टीम इन्वॉल्व रहती है, चाहे वो नेटवर्क इश्यू हो, चाहे वो कोई भी डाउट्स हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, क्लासेस में दिक्कत हो, प्रेजेंस में दिक्कत हो उनके, अगर वो किसी कारण से नहीं ज्वाइन कर पा रहे, तो उसके लिए भी एक्स्ट्रा लेक्चर्स तैयार किए जाते हैं जो बच्चों को शेयर किए जाते हैं, ताकि वो कोई भी चीज मिस ना कर जाए, बाद में भी उनको वो चीज प्रोवाइड हो सके और वो हेल्पलेस फील ना करें. तो यहाँ पे हमारी टीम बेस्ट टू बेस्ट कोशिश करती है, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है. और मैंने रीज्वाइन कराया है क्योंकि यहाँ ये वाली जो क्लासेस की माहौल है वो जो फिजिकल क्लासेस है उससे भी ज्यादा मुझे कन्वीनियंट लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर वो जो इसकी इंटरेस्ट इंक्रीमेंट हुई है, जो उसका इन्वॉल्वमेंट रहा है और उसकी जो विल पावर स्ट्रांग हुई है, तो उससे मुझे बहुत ही अच्छा लगता है. और मैं जब तक हो सके मैं बच्चे को यहाँ की क्लासेस की सपोर्ट जब तक लगे मैं यहाँ पर करना चाहूंगी. और मुझे पता है कि जितने भी पेरेंट्स ने ज्वाइन कराया अपने बच्चों को वो सभी बहुत ही हैप्पी हैं. प्लीज आप अपने अपने व्यूज जरूर शेयर करेंगे यहाँ पर, जैसे कुछ वर्ड्स में ही सही, ताकि आपको क्या लगता है, कैसा फील करते हैं आप, प्लीज आप जरूर बताएं. और मैं थोड़ा सा क्वेश्चंस वाले सेशन में आगे थोड़ा भी बढ़ना चाहूंगी, ताकि जो हम जिस सिचुएशन के लिए यहाँ पर हमने ज्वाइन किया है वो चीज क्लियर कर सके, पेरेंटिंग से रिलेटेड, एज अ मदरहुड से रिलेटेड, एज अ पेरेंटहुड से रिलेटेड. तो यस, दिस इज द क्वेश्चंस अराउंड. सो हम सबसे पहले बात करना चाहेंगे कि अपने बच्चे आपकी बात सुनते क्यों नहीं है. ऐसा होता है, और मोस्टली ऐसा होता है आजकल कि बच्चे हमारी बात नहीं सुनते हैं. तो ये चीज शायद सबने मार्क की होगी अपने बच्चों से रिलेटेड कि हमारे बच्चे बात कभी कभी सुनते नहीं है. ओके, तो नीतू मैम प्लीज इसके लिए आप कुछ कहना चाहेंगे, या और भी पेरेंट्स अगर कहना चाहे तो प्लीज आप रेज हैंड करके और आप प्लीज ज्वाइन कर सकते हैं हमारे कन्वर्सेशन में. नीतू मैम यस प्लीज आप कुछ कहें. मैं बस इसमें दो तीन लाइन ऐड करूंगी कि मैं सबसे पहले सवाल मेरा बच्चों से या मेरे टीचर्स हम जैसे टीचर्स से कि हम बच्चों से अपनी बात मनवानी ही क्यों है, हमें उनके मन से बात क्यों नहीं निकालनी. वो जो चाहते हैं उसको एक गाइडेंस देके उसके मोल्ड करके पॉजिटिव वे में हम उन्हीं की बात उनसे मनवाए. राइट नुपुर, कि अगर हम अगर बच्चे को ये लगता है कि पेरेंट्स डिक्टेटरशिप दे रहे, ये मत करो, वो मत करो, ये करो, वो करो, तो बच्चे नहीं सुनेंगे. आजकल के बच्चे नहीं सुनते, हमारे टाइम पे थोड़ी डिक्टेटरशिप चल जाती थी, राइट, पर अब नहीं चलती. तो सबसे पहले जो बच्चों को हर बात में हम नो कहते हैं ना, इसको चेंज करना पड़ेगा. इन माय ओपिनियन इसको चेंज करना पड़ेगा. नो वो सुनना नहीं चाहते, आप उनको नो विथ ऑप्शंस दे
कि आपने ये करना है, आपने ये करना है, और सबसे पहले कि हम पूरी दिन उनको क्यों गाइड करें कि अभी आप खाना खाओ, अभी आप सो, अभी आप करो। इसका बेस्ट सॉल्यूशन है मेरे हिसाब से कि एक टाइम टेबल उनके कंसर्न से बनाए, ये नहीं कि आपने फ्रेम कर दिया कि इतने बजे पढ़ो, इतने बजे उठो, इतने बजे टीवी देखो, इतने बजे खेलो। नहीं, उनको आप बिठाओ सेशन के स्टार्ट में। जैसे मेरा बेटा 6th क्लास में गया, तो जब मैंने उसकी बुक्स ली, उससे पहले मैंने पूछा कि आप एक चार्ट बनाओ कि आपको क्या करना है, कैसे पढ़ना है, क्या करना है। जैसे हर बच्चों की अलग अलग लर्निंग स्टाइल होती है, हर बच्चों की इंटेलिजेंस अलग अलग होती है। जैसे हम लोग जानते हैं, एज ए टीचर पढ़ा भी है और पेरेंट्स भी जानते हैं कि हर बच्चा एक जैसा नहीं हो सकता। तो और सबसे पहले पेरेंट्स में एक बहुत बड़ी गलती होती है, कई बार मतलब हो जाती है, लोग जानबूझ के नहीं करते, कि कंपेयर कर देते हैं, उसने ये किया, उसने वो किया, वो इतना अच्छा बच्चा है, तुम नहीं हो। तो वी शुड स्टॉप ऑल दिस थिंग्स, कि हमें कंपेयर तो बिल्कुल नहीं करना है। हमें बच्चों से ही टाइम टेबल निकलवाना है। खाने पे भी होता है बच्चे नखरे करते, उनसे आप मेन्यू बनवाओ ना, क्या खाना है, पर रोज रोज नहीं, डिमांड बर्गर और पिज्जा रोज नहीं। आपने एक मेन्यू बनाना है जिस दिन आपको वंस ए व्हाइल 15 डेज पे एक दिन देना ही पड़ेगा। जैसा आजकल है जो एनवायरमेंट हमारा चल रहा है, आप नो बिल्कुल नहीं कह सकते, बट उसके साथ बहुत सारे ऑप्शंस है। अगर बर्गर वो जाके बर्गर किंग में खा रहे हैं तो इट इज नॉट हेल्दी, बट अगर आप घर में आटे का बर्गर लाके वेजी डाल के दे रहे हैं तो इट इज बर्गर एंड हेल्दियर ऑल्सो। सो ये चीज मैं कहूंगी कि बच्चों को नो मत कहें विथ ऑप्शंस। आपको बर्गर खाना है तो आप घर का खाएं, आपको कब खेलना है, कब पढ़ाई करनी है, वो आप अपना रूटीन बनाओ। बस आपको क्या करना है, गाइडेंस फोकस, कि बेटे आपने देखना जरा आपका क्या टाइम है अभी। अगर वो ज्यादा ही पढ़ाई पे या खेल पे जा रहा है, या पढ़ाई भी बहुत जरूरी नहीं है, मतलब अगर आप सोचो नुपुर कि पूरे दिन किसी किसी बच्चे को मैंने देखा है वो बुक्स लेके चश्मा लगा के बैठा होता है, उसको भी ये बोलना पड़ता है उसकी मदर को कि छोड़ दो बुक्स, थोड़ी देर आउटिंग कर लो, बाहर खेल लो, आउटडोर गेम्स खेल लो। तो बच्चों को प्लान बनाने दे, नो विथ ऑप्शंस एंड पॉजिटिव रिव्यू। हमेशा जो रिव्यू देंगे वो पॉजिटिव देंगे। अगर मान लो कि किसी सब्जेक्ट्स में या हमारा बच्चा थोड़ा स्लो लर्नर है, राइट, तो हम ये नहीं कहेंगे कि ये तो बहुत जल्दी सीखता नहीं। इवन टीचर्स के लिए भी है, क्योंकि मैं एक टीचर एजुकेटर हूँ, मैंने MPLIN एजुकेशन किया है, तो मैं टीचर से भी ये सजेस्ट करूंगी और रिक्वेस्ट करूंगी कि बच्चों को प्रेज करें, पॉजिटिव रिव्यू दे। अगर हमेशा ना, अगर वो कम लाया है, और कंपटीशन हमेशा क्लास के टॉपर से मत करें, उसके मार्क्स, अगर इसने किसी बच्चे ने यूनिट टेस्ट में, अभी यूनिट टेस्ट चल रहा है, अगर 12 लाया है तो उसको अगली बार उसका मार्क्स देखे कि 12 से ज्यादा इंक्रीज हुआ है, तो पॉजिटिव वे है ना इसका। पर ये आप नहीं कह सकते क्लास में 20 आया तो अगली बार तुम 20 लाना, तो ये नहीं हो पाएगा ना। सो आई थिंक वेरी ट्रू, फुलफिल योर क्वेश्चन। या इट्स वेरी ट्रू, थैंक मैम। हाँ, और हाँ, ये चीज मैं भी रखना चाहूंगी कि बच्चों पे डिक्टेटरशिप करके हम उनको ज्यादा दिन तक, ज्यादा देर तक नहीं करा सकते। नहीं, बिल्कुल। मैं भी यही फॉलो करती हूँ कि मैं उनको उनके अकॉर्डिंग छोड़ती हूँ, और फिर ऑब्जर्वेशन तो रखना ही रखना है परमानेंट। जब तक बच्चे मैच्योर नहीं हो जाते, हमें ऑब्जर्वेशन रखनी भी चाहिए बिल्कुल, ताकि हाँ वो गलत चीज के लिए हम उनको गाइड कर सके। अदरवाइज, क्योंकि बच्चे हमसे ज्यादा इंटेलिजेंट हैं, ये चीज हम जरूर मार्क करते हैं और करना भी चाहिए कि बच्चे हमसे ज्यादा इंटेलिजेंट है, ज्यादा लर्निंग है, और बहुत कुछ हमसे ज्यादा वो सीख चुके हैं। बस हमें उस चीज लर्न चीज को किस वे में लेके जाना है वो गाइड आप करो। आप उनको ये मत दिखाओ कि आप क्या चाहते हो, उनको दिखाओ कि आप ये जानते हो, इसका क्या कर सकते हो, आप इसमें आप क्या बेस्ट आपका ऑप्शन है, ये चीज आप करोगे तो आप क्या गेन करोगे। तो आप सिर्फ बस ये वाली गाइडेंस रखा करो, हमें ये गाइडेंस रखनी चाहिए एज अ पेरेंट, ताकि वो अपने आप को फील करे कि दे आर द लर्निंग पर्सन, कि वो जानते हैं और वो उस चीज को बढ़ा सकते हैं और कुछ अच्छा कर सकते हैं। तो ये इसमें अगर हम बच्चे को, बिल्कुल, जब वो खुद को फील करेंगे एज अ लीडरशिप में, तो वो अपने आप ग्रो करेंगे। अगर वो फील कर
लगी अ बर्डन, और अगर हम उनको उस रास्ते पर रख कर उनको बोलेंगे कि दिस इज योर वे एंड यू हैव सर्च दिस एंड यू कैन जस्ट ग्रो योर सेल्फ इन दिस वे, तो वो फील करेंगे कि हम और अच्छा कैसे कर सकते, फिर वहां पर वो अपने आप को उस वे में लेकर जाना बेस्ट फील करेंगे कि हाँ ये वे बहुत अच्छा है और हमें उस वे में ही लेकर चलना चाहिए, ताकि बच्चे अपने आप को बेस्ट एज अ लीडर फील करें कि ये हमें गाइड नहीं किया जा रहा, वो हमें सिर्फ मोटिवेट किया जा रहा, मदर हमारे साथ है, पेरेंट हमारे साथ है, उन्हें साथ चाहिए, उन्हें सजेशन नहीं चाहिए, बच्चों को साथ चाहिए, सजेशन नहीं चाहिए, अपने बिल्कुल भी नहीं चाहिए, आजकल बिल्कुल भी सजेशन नहीं चाहिए, उन्हें साथ चाहिए, उनको लगता है कि हम ये कर रहे हैं तो मम्मा क्या फील कर रही है, अगर मम्मा और पापा अगर इसलिए मुझसे हैप्पी हैं तो हम इसको क्यों ना लेके चले, क्योंकि वो चाहते हैं कि पेरेंट्स हमसे हैप्पी रहें, वो कभी नहीं चाहेंगे कि पेरेंट्स गुस्सा हो, बहुत इम्पोर्टेंट है उनके लिए कि पेरेंट्स अगर नाराज होते हैं, सबसे पहले उनको ये करना पड़ेगा कि बच्चे, आप बच्चे से बहुत प्यार करते हैं, आप उनके लिए हर टाइम आप स्टैंड लेंगे, हर चीज में आप उनके साथ हैं, तो फिर धीरे धीरे बच्चों में आएगी कि आपकी खुशी का इंपॉर्टेंस देने लगे, अगर आप डिक्टेटरशिप करते हैं, अगर नाराज होते हैं, उनकी शिकायत करते हैं, उनको नेगेटिव बोलते हैं, फिर वो वही करेंगे जो आप उल्टा करेंगे, जो आप बोल रहे हो वो नहीं करेंगे, क्योंकि वो कहीं ना कहीं इनर सेल्फ में उनकी हेटनेस आ जाती है कि आपसे वो नफरत करने लगते हैं, तो ये चीजों का, हाँ सबसे पहले लव एंड अफेक्शन है, और इसमें पेरेंट्स, जैसे पेरेंट्स ठीक है आजकल वर्किंग मॉम्स बहुत हो गई हैं, तो उनको एक टाइम टेबल मैनेजमेंट होता है, जो भी बच्चे के साथ हर काम वो करें, पर उनको अपने स्कूल से आने के बाद जो टाइम होता है कि मैं रिक्वेस्ट करूंगी और ये मेरा सजेशन होगा कि मोस्ट ऑफ द टाइम जितना पॉसिबल हो वो अपने बच्चे के आसपास करें, अगर वो अपना भी काम कर रहे हैं, ऑफिस का भी काम कर रहे हैं, तो टेबल पे साथ में बच्चे के साथ बैठ के करें, ताकि वो बच्चे को भी ऑब्जर्व कर सके और बच्चे को जो एक अफेक्शन आता है मदर से या फादर से वो भी आए, उनको एक बॉन्डिंग, स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग हो सके। जी मैम, थैंक यू मैम, आप बहुत सही कह रहे हो, और ये चीज मेरे साथ भी बहुत हद तक होती है, क्योंकि इनके फादर ज्यादा टाइम नहीं दे पाते और वो कभी कभी आ पाते हैं, रह पाते हैं साथ में, तो वो फादर की बात ज्यादा वैल्यू रखते हैं, क्योंकि पापा कभी कभी मिलते हैं और पापा जो कहते हैं उनको बहुत अफेक्शन लगता है कि पापा आज आए हैं, तो थोड़ा क्लोजनेस ज्यादा फील होता है कि पापा को मिस कर रहे थे और पापा आज हमारे साथ हैं, और मम्मा तो हमेशा होती है हमारे साथ और हमेशा वो सजेशन देती है, तो ये चीज बच्चों में सेंटिमेंट्स होते हैं कि फादर अगर कम मिलते हैं तो फादर से ज्यादा मिसिंग वाली सिचुएशन होती है, और मिस करने वाले उनकी बातों को वैल्यू रखते, तो मैं यहाँ पर फादर को भी कहना चाहूंगी कि आप भी अपनी पॉजिटिव एटीट्यूड बच्चों के साथ बिल्कुल शेयर करें और अपनी चीजें उनके साथ रखें, अपनी बात रखें, अपनी हैप्पीनेस, अपने हर एंजॉयमेंट को शेयर करें, ताकि वो चीज उन चीजों को बच्चे अपने साथ भी करने की कोशिश करें और रखने की कोशिश करें, ताकि वो जो चीज हमने अपने पेरेंट्स से सीखी है, हमें बोलने की तो जरूरत नहीं पड़ती थी, हमने जो देखा है वही सीखा है और वही चीज बच्चे भी करते हैं, और हम ये चीज समझ सकते हैं कि हमने पेरेंट्स से ऑब्जर्वेशन से सीखा है, तो बच्चे भी ऑब्जर्वेशन से ही इन्वॉल्वमेंट जैसे टच रहेंगे बच्चों के साथ, जेलप रहेंगे, वैसे ही बच्चे भी आपसे जेलप रखने की कोशिश करेंगे और आपकी वैल्यू रखेंगे, तो हमें मदर का तो है ही रोल, मदर तो परमानेंट है बच्चों के साथ वर्किंग होने के बावजूद। एक और रिक्वेस्ट हम कर सकते हैं कि जो ऑफिस से मदर या फादर दोनों आते हैं, तो वो जो इन्वॉल्वमेंट होती है ना घर आने के बाद भी, आप काम में आपका फोकस है, मैं हर पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूंगी कि आपका बच्चा थोड़ा कम पैसे में एडजस्ट कर लेगा, राइट, पर जब आप घर आते हैं ना, तो आप ये समझे कि जो आपकी फैमिली है, आपका बच्चा है, वही इम्पोर्टेंट है,
नहीं तो फिर वो बच्चे भी सीखते हैं कि मनी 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 माइंडेड हो जाते हैं, फिर हर चीज में वो मनी बिल्कुल माइंडेड हो जाते हैं। तो अगर बिल्कुल मिनिमम फोन कॉल्स एंड ऑफिस का बर्डन आजकल पॉसिबल नहीं हो सकता है, बट अगर आप घर आ गए हैं, कोई भी वो तो पेरेंट्स एंड रिलेटिव्स जो साथ में रह रहे हैं ज्वाइंट फैमिली में अंकल आंट, तो उनको ये चीज होना चाहिए कि अगर हम घर आ गए तो हम घर का इन्वायरमेंट बनाते हैं, हम ऑफिस को थोड़ी देर के लिए साइड करते हैं, जब बच्चा सो जाता है तो फिर से हम कर सकते हैं, पर मिनिमम जहां पे अर्जेंसी है तो चलेगा, पर डेली रूटीन ये बनाए कि हम 2-3 घंटे जो शाम का होता है वो अपने बच्चे को दे। इज इट ट्रू जी मैम? बिल्कुल, या वेरी ट्रू मैम, वेरी ट्रू, यस। सो इस तरीके से हम, मेरा जो दूसरा क्वेश्चन है कि बच्चों का पढ़ने में मन क्यों नहीं लगता, तो ये रीजन है क्योंकि वो चीज वो आपका साथ चाहते हैं। अगर आप उनके स्टडी के समय वो कुछ आपसे शेयर करना चाहते हैं, कुछ अपनी डाउट्स रखना चाहते हैं, अपनी कुछ लर्निंग्स को शेयर करना चाहते हैं कि मम्मा आज मैंने ये सीखा है, मम्मा ये देखना ये कैसा है। कोशिश को आपको हमेशा बोलना है कि बेटा तुमने बहुत अच्छा काम किया, मतलब वो एक डंडी भी खींच रहे हैं और आपको अगर दिखा रहे हैं कि देखो ये डंडी कैसी है, तो आप ये यार ये क्या टेढ़ी डंडी खींच ना, आपको बोलना है बहुत अच्छा कोशिश किया तुमने। जैसे अगर अगर ड्राइंग करने में इंटरेस्ट है आपके बेटे का और वो कुछ ड्रॉ कर रहा है, भले ही टेढ़ा मेढ़ा कुछ भी, आपको उनको प्रोत्साहित करते रहना है कि हाँ तुम कर सकते हो, और उनके दिमाग में हमेशा ये बात डालनी है कि दुनिया का कठिन से भी कठिन काम है तुम्हारे लिए बहुत आसान है, क्योंकि जब तुम पैदा हुए थे ना तुम्हारे मुंह में दांत था, ना तुम्हें चलना आता था, ना कुछ, तुमने जब चलना फिरना सीख लिया, अपने पैरों पे खड़े होके जब तुम चलने लगे, जब तुम खाने लगे, इससे बड़ा कठिन काम कोई नहीं है दुनिया का, और जब तुमने ये करना सीख लिया तो तुम तो चांद पे भी जा सकते, बस तुमको सोचने की देर है। और अगर आप अपने बच्चे को थोड़ा सा मोटिवेट करते रहेंगे तो वो कुछ भी कर सकता है, बस उसको हेल्दी डाइट देना है, उसको कभी हतोत्साहित नहीं होते रहने देना है, ये दो काम अगर आप करेंगे तो आपके आपका बच्चा भी अगर चांद पे जाने के लिए एक बार भी मन में सोचेगा तो डेफिनेटली जाएगा। थैंक यू मैम, आपने ऐसी बातें बताई, थैंक यू। और सो मच। और किसी को कुछ पूछना लगा? थैंक यू मैम, आपने अच्छे से टिप्स दिए, अब आपकी मम्मी भी सुन रही थी सब, वो भी अभी देख लेंगे, वो भी चेंजेस कर लेंगे अभी वो हिसाब से। रिवॉर्ड का तो आपने अच्छा बोला, हम तो वो तो आपने चालू किया है अभी, जो भी कुछ अच्छी अच्छी चीजें करता है उसको हम प्रोत्साहित करते रहते हैं। आप डेली बेसिस पे भी कर सकते हैं, मतलब अगर बच्चे ने होमवर्क कर लिया, आपने उसको बोला 15 मिनट में होमवर्क करना है बेटा, और अगर उसने 20 मिनट में भी किया तो आप कहिए बेटा बहुत अच्छा, क्योंकि ये चीज 1 घंटे से 20 मिनट आ रही है, आधे घंटे से 20 मिनट आ रही है, तो ये बहुत बड़ी बात है बच्चे के लिए। बच्चे को छोटे एक कदम चलने पर भी, जब वो छोटा था और वो एक कदम भी चलता तो हम कितने खुश हो जाते थे, वाह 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 ताली बजा के कहते थे बहुत अच्छा। जैसे जैसे बच्चे बड़े होते जाते हैं माँ बाप अपना वो प्रोत्साहन देना कम करते जाते हैं, तो वो चीज जरूर रखना है, और कभी तो साइज नहीं होते होने देना है, और प्रेशर कम से कम हो तो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि अभी बहुत छोटे हैं बच्चे, 4th 5th ग्रेड के बच्चों को बिल्कुल भी प्रेशर नहीं होना चाहिए, तो थोड़ा सा कम प्रेशर वाला टाइम दे। भी चीज जैसे कठिन शब्द बोलना वो आप सिखा सकते हैं, रीडिंग कराइए है। आप उनको रीडिंग हिंदी रीडिंग इंग्लिश रीडिंग जो भी कराते हैं बच्चों को, रीडिंग करने से क्या होता है कि उनको लिखने की भी अच्छी आदत, आपको वर्ड्स पता चल जाएंगे, बच्चा लिखने से इसलिए डरता है क्योंकि उसको लिखना आता नहीं है, स्पेलिंग मिस्टेक होती है, रीडिंग बहुत जरूरी है, रीडिंग कराइए कि बातें कीजिए, जितना ज्यादा आप बातें करेंगे उसको उतने ज्यादा वर्ड्स माइंड में आएंगे, या तो आप ही बोलते रहिए, मतलब बोल बोल के सुनता है बच्चा, उसका दिमाग प्रोसेस करता है, ज्यादा से ज्यादा बातें करेंगे, जितनी ज्यादा से ज्यादा नई चीजें बताएंगे उनके लिए अच्छा है। और हाँ कोशिश करेंगे, पूरा तो नहीं, हाँ पर कोशिश करेंगे जितनी भी आपने बातें कही है उनको फॉलो करें और लागू करें, प्रेशर नहीं लेना है, जल्दी ही फिर से आपसे जुड़ने की कोशिश करेंगे, आपने अपना बहुत ही कीमती समय निकाला उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद मैम, थैंक यू सो मच, थैंक यू मैम, थैंक यू एवरीवन।